अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो आज मुझे हाफ़ के जी ब्लैक फॉरेस्ट केक का ऑर्डर आया था। सबसे पहले मैंने यहाँ पे व्हिप क्रीम की लेयरिंग की है और उस पर मैंने चॉकलेट चंक्स डाले हैं। कस्टमर की डिमांड थी कि केक पिंक कलर का होना चाहिए, तो लेयरिंग करने के बाद मैंने उसे पिंक व्हिप क्रीम से अच्छे से डेकोरेट किया है और मैंने इस पर 2 रोजेस भी लगाए हैं। मैं यहाँ पे 2M नोज़ल का यूज़ कर रही हूँ फ्लावर्स बनाने के लिए। मैंने यहाँ पे वाइट पर्ल्स भी यूज़ की हैं डेकोरेटिंग के लिए। देख सकते हैं आप कितना ब्यूटीफुल लग रहा है और मैंने इस केक का चार्ज सिर्फ 320 लिया है। थैंक यू सो मच, कीप वॉचिंग।